मानो मैं तुम्हें बताना चाहूंगी कैसे खाना इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, जो हमारे आयुर्वेद में दिया है। खाना खाते वक्त आजकल आप देखो, अभी आपने होटल की बात की, टेबल के ऊपर देखते हो कोई बच्चे हैं तो वो आईपैड पे बैठे हैं, बड़े हैं तो वो मोबाइल पे है, तो ये सारी चीजें तो आप देखते हो, ये बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। खाने के टेबल पे ना तो मोबाइल चाहिए, ना तो आईपैड, ना तो लैपटॉप। आप जो बैठे, और खाना शुरू करने से पहले हमारे आयुर्वेद में दिया था कि आप एक मंत्र बोलो। जैसे भगवत गीता का मंत्र है वो ओम ब्रह्मास्मि ब्रह्म हरि, और हमारे महाराष्ट्र का मंत्र है वदनी कवलगी। ऐसे मंत्र जो 2 लाइन के मंत्र होते थे, वो क्यों बोले जाते थे पता?